आपका इंस्टाग्राम कम आ रहा है तो आप पहले इंस्टाग्राम में साउंड को चेक कीजिए। उसके बाद आपको जो सेटिंग है, सेटिंग में आ जाइए। सेटिंग में जहाँ लिखा है साउंड एंड वाइब्रेशन, वहाँ पर टच कीजिए। उसके बाद ऐप स्पेसिफिक वॉल्यूम, इसको जो ऑन किया है इसको ऑफ करिए। उसके बाद आपको फिर से इंस्टाग्राम पे जाना है और रील्स में साउंड को चेक